समुंदर का सबसे छोटा गैंगस्टर और उसका वेपन है सिर्फ एक छोटी सी क्लॉ। ये है पिस्टल श्रिम्प। जब ये अपनी क्लॉ बैंड करता है ना, तो एक ऐसा बबल ब्लास्ट है जो इतनी तेज होती है कि पानी में शॉकवेव बन जाती है। और उस बबल का टेम्परेचर, सुनो ध्यान से, सूरज की सरफेस के बराबर पहुंच जाता है, लगभग 800 डिग्री। समुंदर का ये तैनी झींगा अपनी आवाज से ही मछलियों को होश उड़ा देता है। अगर आपको ये धमाका पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करो और भी माइंड ब्लोइंग फैक्ट्स के लिए सब्सक्राइब करना मत भूलना।